रेगुलर टेस्ट ऑब्वियस सी बात है, बीच बीच में आपका मोटिवेशन कुछ ज्यादा ना हो जाए टॉप फैकल्टी से पढ़ते पढ़ते, तो आपका मोटिवेशन डाउन करने के लिए हमारे पास है रेगुलर टेस्ट। हमें लाइव में आपको पीटने का मौका नहीं मिलता है, तो कहीं ना कहीं तो मौका होना चाहिए। तो हम लोग रैंक बूस्टर टेस्ट भी रखते हैं, जिससे आपके रिजल्ट आपके पेरेंट्स के पास भी जाए। तो जो हमें आपको पीटना है वो कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स का। ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज तो बेइज्जती कहीं लिमिटेड स्कोर में ना हो, बड़ी बेइज्जती के लिए ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज।